हेलो अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, क्या हाल है। उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। आज तो हमारी वीडियो आ रही है। काफ़ी टाइम हो गया हमने वीडियोस वगैरह नहीं बनाई क्योंकि कुछ टाइम का मसला था, टाइम शॉर्ट था और काम भी बहुत था शॉप पे, इसलिए वीडियो नहीं बना पाया। आज मैं आपके लिए लाया हूँ रेड ड्रैगन का ड्रैगोनिक कीबोर्ड है। मैकेनिकल, फुल मैकेनिकल कीबोर्ड है और वायरलेस कीबोर्ड है। मैकेनिकल में भी ये वायरलेस कीबोर्ड है। ब्राउन स्विच हैं इसके, ठीक है। अभी चलिए इसके अंदर से देखते हैं, रिव्यू करते हैं कि इसके स्विचेस कैसे हैं, कीज़ कैसे हैं और इसकी आरजीबी लाइट कैसी है। ये भी आप, चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। इसका पहला मॉडल नंबर आप देख लें, इसका बॉक्स देख लें। ये ड्रैगोनिक रेड ड्रैगन का ड्रैगोनिक मॉडल नंबर है, ठीक है। ब्राउन स्विचेस हैं, इसकी स्विचेस जो हैं वो डस्ट प्रूफ हैं, ठीक है। डस्ट प्रूफ स्विचेस के साथ है। हाई स्पीड इसके क्लिक्स वगैरह हैं। इसका मॉडल नंबर आता है K530 RGB, ठीक है। ड्रैगोनिक इसका नाम है, मॉडल नंबर इसका है K530 है, ठीक है।